पांडे इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सबका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम इस 3055 ट्रांजिस्टर वाले एम्पलीफायर को रिपेयर करने वाले हैं। इसका फॉल्ट मैं आपको दिखा देता हूं। मैंने इसको खोल के रखा हुआ है, तो देखिए मैं इसको सप्लाई देता हूं। देखिए मैंने इसको सप्लाई जो है दे दिया है और मैं इसमें स्पीकर कनेक्ट करके आपको दिखा देता हूँ। मैंने इसमें स्पीकर भी कनेक्ट कर लिया है और मैं इसको ऑन करता हूँ, तो आप सुन पा रहे हैं कि इसमें हमिंग आ रहा है, यानी इसके स्पीकर के पॉइंट पे ये डीसी वोल्टेज आउट हो रहा है, जिस वजह से ये हमिंग कर रहा है। तो मैंने इसको खोला है, तो मुझे यहाँ पे 2 रेजिस्टेंस जले हुए दिख रहे हैं और ये जो रेजिस्टेंस लगा है ये भी हिल रहा है। तो इस कंडीशन में सबसे ज़्यादा चांस है ये पीछे 3055 जो ट्रांजिस्टर लगे हैं ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट हो गए होंगे, जिस वजह से ये प्रॉब्लम हुआ है। इधर का जो ये आप देख रहे हैं, इधर किसी ने पहले ही निकाल लिया है। इसका एक ही चैनल जो है बज रहा था, वो भी खराब हो गया है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं। तो सबसे पहले हम इसका ट्रांजिस्टर जो है इसको चेक कर लेते हैं। ये ट्रांजिस्टर जो है खराब होंगे, जिस वजह से ये प्रॉब्लम हो रहा है। तो मैं इसका ट्रांजिस्टर जो है चेक करता हूँ। तो आप देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, ये ट्रांजिस्टर जो है बीप कर रहा है, शॉर्ट दिखा रहा है, और ये ट्रांजिस्टर जो है सही दिखा रहा है। देखिए ये ट्रांजिस्टर सही दिखा रहा है और ये ट्रांजिस्टर जो है शॉर्ट दिखा रहा है। तो मैं पहले इसका ट्रांजिस्टर जो है इसको चेंज कर लेता हूँ। और ये रेजिस्टेंस चला है, तो हो सकता है ये जो ट्रांजिस्टर लगे हैं BC558 ये भी खराब हो सकते हैं। तो पहले हम जो 3055 ट्रांजिस्टर है उसको लगा लेते हैं, उसके बाद आगे चेक करेंगे। तो ये मेरे पास 3055 का ट्रांजिस्टर है, मैं इसको लगाता हूँ। मैं इसका ट्रांजिस्टर जो है चेंज कर रहा हूँ। मैंने नया वाला इसमें लगा लिया है और इसके बोर्ड में भी 2 रेजिस्टेंस जले हुए हैं, एक 10 ओम्स का और एक 100 ओम्स का, उसको भी लगाना पड़ेगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है, आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, ऐसे वीडियो देख के चले जाते हैं। तो ट्रांजिस्टर तो मैंने लगा दिया है, अब इसका बोर्ड जो है खोलना पड़ेगा, क्योंकि रेजिस्टेंस भी इसमें लगाना है। मैं इसको भी खोल लेता हूँ और लगा देता हूँ, उसके बाद इसको चेक करते हैं। देखिए मेरे पास 2 रेजिस्टेंस है, एक 10 ओम्स का एक 100 ओम्स का। मैं इसको इसमें लगा लेता हूँ।
मैंने रेजिस्टेंस इसमें लगा लिया है और अभी यहाँ पे जो ट्रांजिस्टर लगे हैं उसको भी सप्लाई देने से पहले चेक कर लेते हैं, नहीं तो फिर से ये जो रेजिस्टेंस लगाया हूँ मैं वो खराब हो सकता है। मैं बारी बारी से सबको चेक कर लेता हूँ। तो अब देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे मुझे एक ट्रांजिस्टर जो है शॉर्ट दिखा रहा है, तो मैं इसको यहाँ पे भी चेक कर लेता हूँ। देखिए ये रेजिस्टेंस भी, ये ट्रांजिस्टर भी हमारा शॉर्ट दिखा रहा है। देखिए एक यहाँ पे भी ट्रांजिस्टर शॉर्ट दिखा रहा है, तो इन तीनों ट्रांजिस्टर को भी मैं बदल लेता हूँ। यहाँ पे दो BC 548 खराब है और ये यहाँ पे एक BC 558 खराब है, तो मैं इन दोनों को चेंज कर लेता हूँ और उसके बाद इसको चेक करता हूँ। ये तीनों ट्रांजिस्टर जो है शॉर्ट दिखा रहा है, तो मैं इसको एक बार निकाल के भी इसको चेक कर लेता हूँ। देखिए मैंने इसको निकाल लिया है और अभी इसको चेक करता हूँ। तो आप देख पा रहे हैं ये कलेक्टर टू एमीटर जो है शॉर्ट दिखा रहा है, तो मैं इसको बदल लेता हूँ और बारी बारी से इसको निकाल के इसको चेंज कर लेता हूँ। फ्रेंड्स मैंने तीनों ट्रांजिस्टर इसमें लगा दिया है और अभी इसको सप्लाई देते हैं। तो देखिए मैं पहले इसमें स्पीकर कनेक्ट कर लेता हूँ और इसको सप्लाई देता हूँ। देखिए मैंने स्पीकर कनेक्ट कर लिया है, अब इसको चालू करता हूँ। तो आप सुन पा रहे हैं ये अभी भी इसमें हमिंग का आवाज आ रहा है, यानी अभी भी इसमें कुछ ना कुछ फॉल्ट है। तो एक बार हम फिर से ये जो पीछे ट्रांजिस्टर लगा है उसको एक बार और चेक कर लेते हैं। तो पहले मैं इसका कनेक्शन जो है यहाँ से हटा लेता हूँ, उसके बाद देखते हैं। देखिए मैंने कनेक्शन जो हटा लिया है, ये अभी भी हमिंग कर रहा है। तो हम बारी बारी से फिर से इसका ये जो ट्रांजिस्टर लगा है उसको देख लेते हैं, शायद कोई और ट्रांजिस्टर इसमें खराब हो।
तो फ्रेंड्स मैंने जो अभी इसमें ट्रांजिस्टर लगाया है वो ट्रांजिस्टर फिर से शॉर्ट हो गया है, तो अभी मैं इसको फिर से निकाल लेता हूँ। फ्रेंड्स यहाँ पे भी एक ड्राइवर बोर्ड में यहाँ पे एक BC 548 ट्रांजिस्टर लगा हुआ था, तो मैं इसको भी बदल ले रहा हूँ। और ये रेजिस्टेंस भी जल गया फिर से दोबारा, और ये ट्रांजिस्टर भी। तो मैं सभी को एक साथ बदल लेता हूँ, उसके बाद चेक करता हूँ। फ्रेंड्स जितने भी कंपोनेंट्स जले थे उन सभी को मैंने चेंज कर दिया, लेकिन फिर भी प्रॉब्लम जो है ख़त्म नहीं हुआ। तो मैं ये जितने भी ट्रांजिस्टर यहाँ पे लगे हैं 558 और 548, इन सभी को मैं एक ही बार में चेंज कर दूंगा। और पीछे जो ट्रांजिस्टर लगे हैं 3055 के, एक तो मैंने नया लगा दिया है, और ये जो पुराना वाला है इसको भी मैं बदल दूंगा। मैं सभी को एक ही बार में बदल लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये सभी ट्रांजिस्टर को मैंने चेंज कर लिया है, और साथ ही साथ जो पीछे 3055 ट्रांजिस्टर लगा हुआ था, ये तो एक तो मैंने पहले ही नया लगा लिया था, और ये दूसरा जो है उसको भी मैंने नया लगा दिया है। और पहले यहाँ पे 548 और 558 लगा हुआ था, जिसको मैंने निकाल के यहाँ पे BD 140 और 139 यहाँ पे लगा दिया है। और अभी मैं इसको चालू करके देख रहा हूँ। देखिए मैंने इसको ऑन कर दिया है। तो अब देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, ये सही हो गया है। तो ये तो अभी सही हो गया है। तो अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।